तो अब तक जो आपने देखा वो एक साइलेंट ब्लॉग था। आज के लिए बस इतना ही। और आज ही हमने साइलेंट ब्लॉग बनाया था। हम इस चैनल पे अब रोजाना वापस वीडियो डालना स्टार्ट कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं। और आज का व्यू काफी अच्छा है, आप सभी देखो। हमारे यहाँ पे प्लांट में ना देखो कितना अच्छा व्यू आ गया है। 4K में शूटिंग चल रही है। इधर देखो कितना मस्त व्यू आ गया है। और इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा इसे नेक्स्ट ब्लॉग में मतलब उसमें तक इसको एक्सप्लोर कर देंगे। तो देखते हैं फिर कंटिन्यू करें या नहीं करें, क्योंकि बाद में आता हुआ सीन अच्छा लगे तो कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, जितना भी कर दें।